So we are going to look at 1 John chapter 5. और आज हम देखने वाले पहले यूहन्ना इसका पांचवा अध्याय। And we'll go verse by verse to enable us to see how we can, you know, build up our understanding on the resources God has made for His children. और आइए हम देखेंगे एक एक वचन से लेके दूसरे वचन, तीसरा वचन हम देखते रहेंगे किस प्रकार से परमेश्वर ने हमें जो है प्रयोजन किया है और किस प्रकार एक एक कदम से हम विश्वास में बढ़ सके। So we take the first set of five verses. और हम पहले पांच वचन को हम देखने वाले हैं। And it talks about faith in the Son that achieves. और विश्वास उस पुत्र में जिसके द्वारा हमें प्राप्त होता है। Yes, very important. When we have the faith in the Son, we become achievers. और जब हमारा विश्वास पुत्र में होता है, तो हम जो है हर चीज में प्राप्त करने लगते हैं। Now, first understand how does one believe then? और प्रथम हमें समझना है एक विश्वास कैसे करेंगे। The first verse says, "Whoever believes that Jesus is the Christ is born of God, and everyone who loves Him, who begot, also loves Him who is begotten of Him." Amen. So the first thing it talks about, the one who believes in Jesus Christ is born of God. पहला वो बातें इसके बारे में करता है कि जो प्रभु यीशु क्रिस्त में विश्वास करता है। Who is born of God? और जो परमेश्वर से जन्मा है। Yes, so when we know that Jesus is the only person on earth to be born of God, born of the Holy Spirit, there starts our faith. और जब हम जानते हैं कि एक ही ऐसी व्यक्ति जिसका जन्म जो है वो परमेश्वर की ओर से हुआ है और पवित्र आत्मा की ओर से है, और ये एक ही ऐसा विश्वास है। So that's why you see Peter could confess that you are Christ, the Son of the Living God. इसलिए पेत्रस जो है वो कबूल कर सका कि आप क्रिस्त जीवित परमेश्वर का पुत्र है। So our revelation of the Son doesn't come from the earth, but comes to us from God Himself. और प्रभु यीशु क्रिस्त का जो प्रकाशित है, जो प्रकटीकरण है, वो इस संसार से नहीं आता है बल्कि स्वर्गीय ओर से आता है कि क्रिस्त जीवित परमेश्वर का पुत्र है। And so the one who loves God, और इसलिए जो परमेश्वर से प्रेम करता है, he also loves the son whom he begot. और वो पुत्र से भी प्रेम करता है जो परमेश्वर से जन्मा, परमेश्वर की ओर से। So it is not possible to love God without loving the son. और ये संभव नहीं है कि हम परमेश्वर से प्रेम करें बिना पुत्र से किए। Yes, it's just not possible. और ये संभव नहीं है। And if we say we love only the Son and forget about God, that is also not possible. अगर हम कहेंगे कि हम सिर्फ पुत्र से प्रेम करेंगे और भूल जाएंगे परमेश्वर को, तो ये संभव नहीं है। Yes, so we have two distinct persons. One is born, is begotten a son. And one is the Father, and they are both one, and so we need to love both of them. और वह उससे भी प्रेम रखता है जो उससे उत्पन्न हुआ है, तो हमें जो है पुत्र जो है और पिता जो है हमें दोनों से प्रेम रखना है। Yes, and the next verse says, "By this we know that we love the children of God when we love God and keep His commandments." और जब हम परमेश्वर से प्रेम रखते हैं और उसकी आज्ञाओं को मानते हैं, तो इसी से हम जानते हैं कि परमेश्वर के संतानों से प्रेम रखते हैं। Yes, so what is the test? The test is to love the children of God that proves that we are keeping God's commandment. और परीक्षा क्या है? परीक्षा ये है कि हमें परमेश्वर के संतानों से प्रेम रखना है। And so it proves that we follow the commandments of the Lord. और फिर ये बात से पता चल जाता है कि हम परमेश्वर की आज्ञाओं के अनुसार चलते हैं। Jesus Christ very clearly mentioned two commandments. और प्रभु यीशु क्रिस्त ने दो आज्ञाएं जो है वो स्पष्ट तरीके से कही है। And he said that love the Father and what? Love the neighbor. और परमेश्वर ने कहा पिता से प्रेम करो और पड़ोसी से प्रेम करो। So that when we do these two things, then we are confirmed to be the children of God. और जब हम
ये दो बातों को कर लेते हैं तब एक छक्का मोर हो जाता है कि हम परमेश्वर के बच्चे हैं, संतान है। Yes, now I tell you, this assurance that we are God's children keeps coming to us the moment we express our love to God and love for children of God. और ये आश्वासन है कि जब परमेश्वर का प्रेम जो है वो परमेश्वर के बच्चों के लिए, संतानों के लिए और परमेश्वर के लिए जब हम करते हैं तो इसके द्वारा दिखाई देता है। So if you continue to say you love your brother, अगर आप निरंतर कहते हो आपके भाई भाई से आप प्रेम करते हो, and then you hate him, और फिर आप उसकी घृणा करते हो, नफरत करते हो, then you are actually walking in darkness. फिर आप जो है उस अंधकार में चलते हो, and the love of God is not there in you. फिर परमेश्वर का प्रेम जो है वो आपके अंदर नहीं है। It is only an outward expression. It is not going anywhere else. सिर्फ ये बाहर के स्वरूप से दिखावा है, अंदर से ऐसा कुछ भी नहीं है। And if we say we love God and hate our brother, अगर हम कहते हैं कि हम अपने भाइयों से प्रेम करते हैं और अंदर से नफरत रखते हैं, then we are walking in darkness. फिर हम जो है उस अंधकार में चल रहे हैं। Yes, now for this is the love of God that we keep his commandments. और ये तो इसी से हम जानते हैं कि परमेश्वर के संत और हमें जब हम प्रेम करते तभी हम उसकी आज्ञाओं का पालन करते हैं। Yes. So, does anybody else have to tell us? या किसी और को हमें बताने की जरूरत है? No, our own spirit speaks to us. हमारी खुद की आत्मा जो है वो हमसे बातें करती है। Our own spirit will bring make things alive to us. और हमारी खुद की आत्मा जो है हमें कोई चीजों को जागृत या जीवित कर देगी। And we know very well whether we love God and love the brother. और फिर हम अच्छा तरीके से हमें समझ में आता है कि हम परमेश्वर से और अपने भाइयों से प्रेम करते हैं या नहीं। Yes, it is not a matter of show. और ये कुछ दिखावे की बात नहीं है। It's got to do something that's happening in your heart. और ऐसी बात करना है जो आपके दिल में हो रहा है। Yes, and God knows that. और परमेश्वर इसको जानता है। And the word of God says, and his commandments are not burdensome. और परमेश्वर का वचन कहते हैं उसकी आज्ञा जो है वो बोझ से भरी हुई नहीं है। Yes, so when he asks us to do these two commandments, जब परमेश्वर हमसे कहता है इस दो आज्ञाओं को पूरा करने के लिए, then he says these are not burdensome. और वो कहते हैं कि ये बोझ से भरी हुई नहीं है। What is burdensome? फिर बोझ से भरा हुआ क्या है? Tradition is burdensome. और जो रीति रिवाज जो है वो बोझ से भरा हुआ है। Religion is burdensome. और धर्म जो है वो बोझ से भरा हुआ है। Those days which one follows in religion become burdensome. और वो उस दिन जब आदमी धर्म से चलता है वो बोझ से भरा हुआ होता है। Because he is supposed to do. और उसको वो करना ही है। But when we love God, जब हम परमेश्वर से प्रेम करते हैं, he gives us the burden. और वो हमें वो बोझ देता है। That we are able to love the children of God. फिर हम जो परमेश्वर के बच्चे जो है उनसे प्रेम कर सकते हैं। And he says that this burden is light. और वो कहते हैं कि ये बोझ जो है वो हल्का है। And when the burden is light, you are able to joyfully fulfill the will of God. और जब ये बोझ जो हल्का है तो आनंदित होकर हम परमेश्वर की आज्ञा को पूर्ण कर सकते हैं। Because the moment we express the joy of God-given burden in our lives, और फिर परमेश्वर का आनंद जो वो जो उसको जब हम कार्यरत होकर जब हम कार्य करते हैं, then the receiver also receives it with much joy. और फिर जो प्राप्त करने वाला व्यक्ति है वो भी आनंदित होकर उस बात को प्राप्त कर लेता है। Suppose your neighboring lady brings you some good food. और आपके पड़ोसी जो है स्त्री जो है वो आपके लिए एक अच्छा भोजन लेकर आती है। And she says, you know, all night I was working to make this. और वो कहेगी पूरा रात भर मैंने परिश्रम किया इसको बनाने के लिए। I worked so hard to make this. और मैंने कितना परिश्रम किया इसको बनाने के लिए। And I brought it for you. और मैंने ये आपके लिए लेकर आया। What would happen to you? आपके साथ क्या होगा? Would you really like it? क्या आपको अच्छा लगेगा?
और इफ समबडी जॉयफुली कम्स एंड सेज, और कोई आनंदित होकर आपसे कहता है, शी डजंट टॉक अबाउट हाउ मच हार्ड वर्क शी हैज पुट इन, और वो इस बात को नहीं कहेगा कि उसने कितना परिश्रम किया है, बट शी सेज आई एम सो जॉयफुल एंड आई रियली रिजॉइस इन शेयरिंग दिस वंडरफुल मील विथ यू, और वो आनंदित होकर वो कहता है कि ये भोजन जो है मैं आपसे बांटने में आनंद करता हूं. Yeah, so what happens there in that case? तो ऐसे बातों में क्या होता है? You are also joyfully receiving. और आप आनंदित होकर उसको ले लेते हो. And you are not thinking about what happened in the kitchen the whole night. और आप इस बात को नहीं सोचते हो कि उस रसोई घर में रात भर क्या हुआ. But you are joyfully receiving and joyfully the friendship or the relationship develops. और फिर आप आनंदित होकर उसको स्वीकार कर लेते हो और आपका दोस्ती जो है, आपका संबंध जो है, उसको भी आनंद से आप स्वीकार करते हो. The father is not putting his agony of the death of his son for your sake before you. और फिर परमेश्वर जो है वो अपना दर्द जो पुत्र ने जो क्रूस पर सहा वो आप पर नहीं डाल रहा है. But he says, you know, joyfully when we receive him and follow his commandments, you are given a burden which is light. और फिर जब परमेश्वर आनंदित होकर जब हम उसके पुत्र को स्वीकार कर लेते, जो बोझ वो हमें देता है वो हल्का होता है. Yes, his burden is not burdensome. Whatever commands he has given is not too heavy on us. और उसका जो बोझ जो है उससे हम उस बोझ से हम दब नहीं जाते, और उसका बोझ हल्का है और उसकी आज्ञा जो उसने हमें दी है उसको हम पूरा कर सकते हैं. Whatever is born of God overcomes the world. और जो कुछ भी बातें जो परमेश्वर से जन्मी है वो संसार पर विजय प्राप्त करती है. The commandments which are born of God overcome. और जो आज्ञा जो परमेश्वर से जन्मी है, What he has given us, that which comes out of God to us overcomes the world. और जो परमेश्वर ने हमें दिया है, जो परमेश्वर की ओर से आता है, जो संसार का बोझ है उस पर विजय प्राप्त करती है. The wisdom of God overcomes the world. और परमेश्वर का ज्ञान जो है उस कार्य पर विजय प्राप्त करता है. The word of God overcomes the world. और परमेश्वर का वचन जो है वो संसार पर विजय प्राप्त करता है. The blood of Jesus overcomes the world. और प्रभु यीशु मसीह का लहू जो है वो संसार पर विजय प्राप्त करता है. The love of God overcomes the world. और परमेश्वर का प्रेम जो है वो संसार पर विजय प्राप्त करता है. So whatever is born of God overcomes the world. और जो भी परमेश्वर से जन्मा है वो संसार पर विजय प्राप्त करता है. Yes, and this is the victory that has overcome the world, our faith. और यही विजय है जिसने संसार पर विजय प्राप्त किया, वो है हमारा विश्वास. Where is this faith come from then? फिर ये विश्वास जो है वो कहां से आता है? If it is born of us, it will not overcome the world. अगर वो हमारे से जन्मा है तो वो संसार पर विजय प्राप्त नहीं करेगा. But if the faith that we have today comes from the Lord, आज जो हमारे पास विश्वास है अगर वो परमेश्वर की ओर से आता है, then that faith overcomes the world. और वो विश्वास जो है वो संसार पर विजय प्राप्त करता है. Our faith is limited to our logic. और हमारा विश्वास जो है उसकी एक सीमा है हमारी सोच की ओर. Our faith says, if you want to sit on a chair, minimum it should have 3 legs. और हमारा विश्वास कहता है कि अगर हमें कुर्सी पर बैठना है कम से कम 3 पहिए होने चाहिए. But today you and I are sitting on a throne. We don't know how many legs they have. Amen. और आज हम और आप जो सिंहासन पर बैठे हम नहीं जानते कि उनके पहिए कितने हैं. Because we are seated in the heavenlies through the faith of God which he has given us. और हम विश्वास के द्वारा स्वर्गीय स्थान में वो सिंहासन पर बैठे हैं जो विश्वास परमेश्वर ने हमें दिया है. So this is that faith I'm talking about. और इस विश्वास के बारे में मैं बात कर रहा हूँ. So the last question in verse 5, there's a question that comes up. और पांचवे वचन में हम देखते कि एक विश्वास की बात आती है. He says, who is he who overcomes the world? और संसार पर जय पाने वाला कौन है?
केवल वही, हु इज ही, और वो कौन है? इट्स अ क्वेश्चन ही आस्क्स, और यहां पर एक प्रश्न पूछा जाता है. बट ही हु बिलीव्स दैट जीसस इज द सन ऑफ गॉड इज द आंसर, और इसका उत्तर है प्रभु यीशु क्रिस्त जो परमेश्वर का पुत्र है. हु ही हु बिलीव्स, और जो विश्वास करता है. सो हु ओवरकम्स द वर्ल्ड, और कोई कौन संसार पर विजय प्राप्त करता है? द वन हु बिलीव्स दैट जीसस इज द सन ऑफ गॉड, और जो विश्वास करता है कि प्रभु यीशु क्रिस्त परमेश्वर का पुत्र है. सो इफ यू आर बिलीविंग दैट जीसस इज द सन ऑफ गॉड, और हम विश्वास करते हैं कि प्रभु यीशु क्रिस्त परमेश्वर का पुत्र है. इन केस यू आर बिलीविंग, अगर आप विश्वास करते हो तो देन यू मस्ट अंडरस्टैंड दैट यू आर एलिजिबल टू ओवरकम द वर्ल्ड. अगर आप विश्वास करते हो कि प्रभु यीशु क्रिस्त परमेश्वर का पुत्र हो, तभी आप उसके पात्र बन जाते हो कि आप संसार पर विजय प्राप्त करेंगे. सो दिस इज दैट फेथ इन द सन दैट एनेबल्स अस टू अचीव, और यही हमारा विश्वास है उस पुत्र में कि प्राप्त करने के लिए वो हमें सामर्थ्य देता है. टू बी एन अचीवर यू स्टार्ट बिकमिंग एन ओवरकमर, और फिर हम प्राप्त करने वाले जो होते हम विजयशाली होते हैं. Yes, the first battle is fought in the mind. और पहला युद्ध जो है वो मन में लड़ा जाता है. The once you win the battle in the mind, और प्रथम जब आप मन में उस लड़ाई को जीत लेते हो, you start marching towards achievement. और फिर आप आगे बढ़ते हो उस बात को प्राप्त करने के लिए. If you are defeated in the mind, अगर आप मन में ही हार जाते हो, then there is no marching at all. और फिर आप आगे बढ़ ही नहीं सकते. So who overcomes? फिर कौन विजय प्राप्त करता है? Who wins the battle? और कौन वो युद्ध को जीतता है? The one who believes that Jesus is the Son of God. और जो विश्वास करता है कि प्रभु यीशु क्रिस्त परमेश्वर का पुत्र है. And where do we receive this revelation from? और ये प्रगटीकरण हमें कहां से प्राप्त होता है? The word of God says, the Father has revealed this to you. और परमेश्वर का वचन कहता है कि पिता ने आपको ये प्रकट किया है. Yes, so we become achievers because we believe. और हम प्राप्त करने वाले इसलिए बन जाते हैं क्योंकि हम विश्वास करते हैं. Now the next thing we are looking at is witness of God that affirms. और दूसरी बात जो हम देख रहे हैं कि हम एक गवाह बन जाते हैं जो परमेश्वर कहता है उसके बारे में. Yes, first thing, this is he who came. Can you read from 6-9, brother? We'll go verse by verse. First, chapter 5, verse 6. First John, chapter 5, verse 6. यही है वह जो पानी और लहू के द्वारा आया था, अर्थात यीशु मसीह. वह न केवल पानी के द्वारा वरन पानी और लहू दोनों के द्वारा आया था. और जो गवाही देता है वह आत्मा है, क्योंकि आत्मा सत्य है. गवाही देने वाले तीन हैं, आत्मा और पानी और लहू, और तीनों एक ही बात पर सहमत हैं. जब हम मनुष्यों की गवाही मान लेते हैं तो परमेश्वर की गवाही तो उससे बढ़कर है, और परमेश्वर की गवाही यह है कि उसने अपने पुत्र के विषय में गवाही दी है. Yes. Stay on this passage, Jitu. We will go to verse 6 first. Yes, it says that this is he who came by water and blood, Jesus Christ, not only by water, but by water and blood. Now the thing is, first and foremost, we must understand that Jesus Christ was first a man. He was fully a man. प्रथम बात हमें ये समझना है कि प्रभु यीशु क्रिस्त जो है वो प्रथम मनुष्य था. Yes, he came through the law, through God by the Spirit. और वो परमेश्वर की ओर से, उसके आत्मा की ओर से वो इस धरती पर आया. So he was fully God. और वो पूर्ण तरीके से परमेश्वर भी था. And because he was born of a woman, क्योंकि वो एक स्त्री से जन्मा, he is fully man. और वो पूर्ण तरीके से मनुष्य है. फॉर अस, फॉर अस ह्यूमन, हमारे लिए, एज ह्यूमन बीइंग्स, और हमारे मानव जाति के लिए,
वी आर बॉर्न ऑफ अ वुमन, और हम जो है एक स्त्री से जन्मे, दैट्स व्हाई वी आर फुल्ली मैन, और इसलिए हम पूर्ण तरीके से मनुष्य है. बट बिकॉज वी आर नॉट बॉर्न ऑफ गॉड, वी आर नॉट ऑफ गॉड. क्योंकि हम परमेश्वर से जन्मे नहीं है, इसलिए हम परमेश्वर के नहीं है. दैट इज व्हाई व्हेन वी आर बॉर्न अगेन, इसलिए जब हमारा नया जन्म होता है, देन वी आर नॉट फिजिकली बॉर्न, तभी हम शारीरिक रूप में हमारा जन्म नहीं होता है, बट वी आर स्पिरिचुअली बॉर्न, हम हमारा आत्मिक जन्म होता है. सो वी आर देन बॉर्न ऑफ द स्पिरिट, और फिर हमारा आत्मा से जन्म हुआ है. दैट इज द टाइम व्हेन वी कॉल बॉर्न अगेन, और वो एक समय होता है जब हम कहते हैं फिर से हमारा जन्म हुआ है. यस, सो इन द केस ऑफ जीसस क्राइस्ट इट सेज दैट ही हु केम बाय वाटर एंड ब्लड, दैट मींस एज अ ह्यूमन बीइंग, नॉट ओनली बाय वाटर बट बाय वाटर एंड ब्लड, एंड इट इज द स्पिरिट who bears witness, because the spirit is truth. That means Jesus Christ is fully man, and who is bearing the witness? और प्रभु यीशु क्राइस्ट पूर्ण मनुष्य है, और इसका गवाह कौन है? The spirit is truth. और जो सत्य की आत्मा जो है वो गवाह है. And then next verse, for there are three that bear witness in heaven. और ऐसे तीन गवाह है जो स्वर्ग में. And they are witness of Jesus Christ, who he is. और वो प्रभु यीशु क्राइस्ट के गवाह है कि वो कौन है. First of all, it's the Father. और प्रथम जो है पिता. Then the Word. फिर वचन. And then the Holy Spirit. और फिर जो है वो पवित्र आत्मा. And the verse tells us, and these three are one. और वचन हमसे कहता है कि ये तीन जो है वो एक है. That means they are united in their understanding and thinking. और वो तीनों एक है उसके समझ में और सोच में. And even in their plan of salvation for humankind. और उद्धार के योजना में, योजना जो मानव जाति के लिए, वो एक है. So for Jesus Christ, there are three witnesses in heaven. और प्रभु यीशु क्राइस्ट के लिए तीन गवाह है स्वर्ग में. वन इज द फादर, और पहला जो है वो पिता है. द वर्ड, शब्द, एंड द होली स्पिरिट, और पवित्र आत्मा. नाउ द वर्ड बिकम्स फ्लैश व्हेन इट केम टू अर्थ, और वचन जो है वो देहधारी हुआ जब वो धरती पर आया. बट एट द सेम टाइम द इनडिस्ट्रक्टेबल वर्ड ऑफ गॉड was with God. और जो नाश न होने वाला वचन जो है उस वक्त परमेश्वर के साथ भी था. You understand? So we have three witnesses in heaven. इसलिए हमारे तीन गवाह है स्वर्ग में. And now we have three who bear witness on this earth. और ऐसे तीन गवाह है इस धरती पर भी. And it says the spirit. और वो है आत्मा. The water. और पानी. And the blood. और लहू. And these three agree as one. और ये तीन सहमत हो जाते एक समान. In the earlier case, we saw that the three are one. और पहले में हमने देखा कि ये तीनों एक है. And then we see in this verse, they agree as one. और इस वचन में हम देखते कि ये तीनों सहमत होते हैं. Yeah. एकमत. Yeah, they are agreeable as one. Now this is about the witness on earth when Jesus came as man. और ये गवाह बनता है इस धरती पर जब प्रभु यीशु क्राइस्ट एक मनुष्य के समान इस धरती पर आया. And then lastly the verse tells us if we receive the witness of man. अगर जब हम मनुष्य की गवाही मान लेते हैं. The witness of God is greater. और विश्वास ऑफ गॉड इज ग्रेटर. और जब हम परमेश्वर की बातों पर विश्वास करते हैं वो महान है. Yes, the witness is means the testimony. That means the gawai, Parmeshwar ki gawai, manushya ke gawai se mahan hai, badkar hai. You understand? So when we talk about human witness, which is on earth, compare that with God's witness, which is in heaven, then that is greater. Aur jab hum
इस धरती पर जो गवाह है, जब हम उसको सुनते हैं, और जो गवाही स्वर्ग की ओर है, वो स्वर्ग की गवाही जो है वो बढ़कर है। That's why the verse says, for this is the witness of God which we have testified of his son. और परमेश्वर की गवाही यही है कि उसने अपने पुत्र के विषय में गवाही दी है। What did the testify of his son? और क्या गवाही दी उसके पुत्र के बारे में? John said the word became flesh. यूहन्ना ने कहा कि वचन जो है वो देहधारी हुआ। And dwelt amongst us. और हमारे बीच में रहा। And then later on he says we felt him, we touched him. और आगे जाएगा, हमने उसको छू लिया, हमने स्पर्श किया। John's witness was to have, was also to put his head upon Jesus's his heart or his chest and sleep. और फिर यूहन्ना का ये भी गवाही है कि उसने सर जो है उसके उसके सीने पर रखा और उसने उसको छुआ, स्पर्श किया। And also it says that he was the closest among all the other disciples. और ये भी कहा जाता है कि यूहन्ना जो है बाकी शिष्यों से अधिक परमेश्वर के करीब था। All of that is witness of man. और ये सारी गवाही जो है वो मनुष्य की है। But there is a greater witness, the witness that comes from God. और ऐसी भी गवाही है जो बढ़कर है, जो परमेश्वर की ओर से आती है। That is what happened to Peter. और यही बात पतरस के साथ हुई। Peter got the witness of who Jesus is from God. और पतरस को गवाही प्राप्त हुई कि यीशु क्रिस्त कौन है, वो भी पिता की ओर से। Yes, like many people whom we witness to, they receive the witness of man. और जैसे हमें बहुत लोग गवाही देते, वो मनुष्य की गवाही को सुन लेते हैं। They may receive it. वो उसको प्राप्त कर लेंगे। But the moment they receive the witness from God Himself, और जब उन्हें वो गवाही प्राप्त हो जाती है परमेश्वर की ओर से, then their faith becomes unstoppable. फिर उनका विश्वास जो है जिसको हम रोक नहीं सकते। Because that revelation is greater than man's, testimony or witness. और ये गवाही जो है काफी बड़ी हो जाती है मनुष्य की कुछ गवाही से। I pray this afternoon. आज दोपहर को मैं प्रार्थना करता हूँ। That all those who are on this Zoom church meeting. और आज जो है Zoom कलीसिया में है। You've heard lot of words from human beings. और बहुत सारे शब्द अपने मानव जाति से सुनी होगी। But I believe that you need to start hearing from God and hearing from God about who Jesus is. और फिर मैं चाहता हूँ कि आप परमेश्वर की ओर से सुन लो कि प्रभु यीशु क्रिस्त कौन है। You see, John received the revelation. और यूहन्ना ने उस प्रकटीकरण को प्राप्त किया। All of revelation is about no one else but Jesus Christ. और सारा प्रकटीकरण जो है वो कोई और नहीं बल्कि सिर्फ प्रभु यीशु क्रिस्त के बारे में। That's why he says he is the Alpha and the Omega. इसलिए वो कहते हैं कि वो अल्फा और ओमेगा है। He is soon and coming king. Oh, और जल्द से आने वाला राजा है। You know, this is certain revelation that John received from God himself. और ये प्रकटीकरण जो है, वो यूहन्ना ने प्राप्त किया परमेश्वर की ओर से। And when we receive this revelation from heaven, और जब हम इस प्रकटीकरण को स्वर्ग से प्राप्त कर लेते हैं, where will you get it from? और ये प्रकटीकरण आपको कहां से प्राप्त होगा? Comes through the word of God. और ये जो है वो परमेश्वर के वचन से आता है। The moment we start loving the word of God and start exploring the word of God, और जिस क्षण हम परमेश्वर के वचनों से प्रेम करने लगते और परमेश्वर के वचन को समझ लेते, the more and more we will see how God reveals his son to you and me. और फिर अधिक और अधिक तरीके से हमें प्रकट होगा और किस प्रकार से परमेश्वर जो है उसके पुत्र को हमें प्रकट करता है। And we'll get to know how God testifies about His own Son. और फिर हमें पता चल जाएगा कि परमेश्वर किस प्रकार से अपने पुत्र के बारे में गवाही देता है। So the third one is witness within that agrees. और हमारे अंदर एक गवाही होता है जो सहमत होता है। Let's look at verse 10. जो परमेश्वर के पुत्र पर विश्वास करता है, वह अपने में ही गवाही रखता है। जिसने परमेश्वर पर विश्वास नहीं किया, उसने उसे झूठा ठहराया, क्योंकि उसने उस गवाही पर विश्वास नहीं किया जो परमेश्वर ने अपने पुत्र के विषय में दी है। Yes, just keep the verse on.
on the screen. We'll go again to look into the meaning. He who believes in the Son of God has the witness in himself. That means, where is the witness? और ये गवाही जो है वो कहां पर है? It is inside of him. और वो उसके अंदर है. A man is made of a spirit. और मनुष्य जो है उसको एक आत्मा से बनाया गया. And then there is the soul. और उसके बाद जो है प्राण है. And then we have the body. और उसके बाद जो है वो शरीर है. This witness of Christ is in the spirit. और ये गवाही जो है वो आत्मा में है. And so it's a container of the very presence of God. और वो ऐसा एक स्थान है जहां पर परमेश्वर की उपस्थिति को बना रखता है. Yes, so it says, he who believes in the Son of God has the witness in himself. It's inside of me. और जो परमेश्वर के पुत्र पर विश्वास करता है वो गवाह बन जाता है, क्योंकि उसके खुद के अंदर ही वो गवाह है. So I don't have to tattoo my body to say that I believe in Jesus. और हमें उस टैटू लगाने की जरूरत नहीं कहने के लिए कि हम प्रभु यीशु क्रिस्त पर विश्वास करते हैं. Nor put some pendant here to say that I believe in Jesus. और कुछ ऐसे पेंडेंट गले में डाल के ये बताने की जरूरत नहीं कि मैं प्रभु यीशु क्रिस्त पर विश्वास करता हूं. Because where is that witness? और ये गवाह जो है वो कहां पर है? In the spirit. और वो उस आत्मा में है. And when the spirit starts getting governed by the Lord, our own spirit. और हमारी खुद की आत्मा जब विश्वास जो है उस पर काम करने लगती है. When God starts governing it, जब परमेश्वर उसको काम करने लगता है, then there comes a witness that flows out of us. और फिर एक गवाह हो जाता है जो हमारे अंदर से बहने लगता है. That's why John writes about this. इसके लिए यूहन्ना जो है इसके बारे में लिखता है. That when you believe, जब आप विश्वास करोगे, from your innermost being will flow rivers of living water. फिर आपके अंदरूनी भाग से जो है एक जीवित जल बहने लगेगा. Now what is this living water? और ये जीवित जल क्या है? It is the evidence that something is living inside your spirit. और ये गवाह है कि हमारे अंदर जो है कुछ रह रहा है. That our spirit is alive. कि हमारी आत्मा जो है वो जीवित है. It is active. और वो कार्यशील है. Because life-giving spirit of God is inside now. और जीवित देने वाला परमेश्वर की आत्मा जो है हमारे अंदर निवास करता है. Then he says, he who does not believe. और जो विश्वास नहीं करता, has made him a liar. और उसे जो एक झूठा ठहराया है, whom has he made a liar? और किसको उसने झूठा ठहराया? He has made God a liar. और उसने परमेश्वर को झूठा ठहराया, because he has not believed the testimony that God has given of his son. Can you imagine? क्योंकि उसने विश्वास नहीं किया जो परमेश्वर ने गवाही दी है अपने पुत्र के बारे में. You see, the testimony of God is revealed in scripture. और परमेश्वर ने दी हुई गवाही जो है वो परमेश्वर के वचनों में लिखी हुई है. And this testimony is of his son Jesus Christ. और ये गवाही जो है उसके पुत्र प्रभु यीशु क्रिस्त के बारे में. And when I don't believe in that testimony, और जब मैं इस गवाही में विश्वास नहीं करता, when I don't believe in the word of God, जब मैं परमेश्वर के वचनों पर विश्वास नहीं करता, I do not believe in the way that the Lord made for you and me, और जो मार्ग परमेश्वर ने आपके और मेरे लिए बनाया हम विश्वास नहीं करते, you make him to be a liar, और हम जो उसको झूठा ठहराते हैं, it's very serious, isn't it? और ये गंभीर बात है. Yeah, so it's important that we start growing in the faith and growing believing who Jesus is. और हमें विश्वास में और विश्वास में बढ़ता रहना चाहिए कि प्रभु यीशु क्रिस्त है. Yes, if we lack faith, ask of him. अगर हमें विश्वास की कमी है तो हम विश्वास को मांगे. Yes, he is here to help us out this afternoon.
और आज दोपहर को हमारे बीच में हमारी सहायता मदद करने के लिए. Verse 11, it says, record of God that assures. और 11 वचन हम देखेंगे कि परमेश्वर का वचन जो है वो एक आश्वासन देता है. And says, this is the testimony that God has given us eternal life. And the life, and this life is in his son. और वह गवाही यह है कि परमेश्वर ने हमें अनंत जीवन दिया है और यह जीवन उसके पुत्र में है. Yes. So when God gave us life eternal, और परमेश्वर ने हमें अनंतकालिक जीवन दिया है, that was by giving us his son. और ये जीवन हमें प्राप्त हुआ है उसके पुत्र को देने की वजह से. Because his son was carrying this eternal life for us. और उसका पुत्र जो है वो अनंतकालिक जीवन को लेकर चल रहा था हमारे लिए. So when we believe in the Son, जब हम विश्वास करते पुत्र में, whom God has sent, और जिसको परमेश्वर ने भेजा है, then the eternal life that God has for us becomes active. और फिर जो अनंतकालिक जीवन जो परमेश्वर की ओर से हमारा है वो हमारा हो जाता है. So if you say to yourself, I only believe in God and no one else, अगर अब आपने आप से कहते हो कि मैं सिर्फ परमेश्वर पे विश्वास करता हूं और किसी पर नहीं, then we will not be eligible for eternal life. फिर आपको जो है अनंतकालिक जीवन नहीं मिलेगा. Because that life is in the Son. क्योंकि वो जीवन जो है वो सिर्फ पुत्र में है. So that is an assurance for us that we have Jesus in our heart. And so we have eternal life. और एक हमारे पास आश्वासन है कि प्रभु यीशु क्रिस्त हमारे दिल में है, इसलिए अनंतकालिक जीवन हमारा है. Now the next one is verse 12. Can we read that? 12 वचन कहता है, जिसके पास पुत्र है उसके पास जीवन है, और जिसके पास परमेश्वर का पुत्र नहीं उसके पास जीवन भी नहीं. Yes, there is an aspiration, life of the Son that aspires. You have the Son, you have life. अगर आपके पास पुत्र है तो आपके पास जीवन है. If you do not have the son, अगर आपके पास पुत्र नहीं है, no life. तो आप जानते हो कि आपके पास जीवन नहीं है. Spiritual life is dead. और आत्मिक जीवन जो है मर चुका है. And all that lives is the soul and the body. और फिर वो जो जीवित रहता है वो है प्राण में और शरीर में. And the soul agrees with the body to sin. और प्राण जो है शरीर से सहमत होता है पाप करने के लिए. And both are good friends who enjoy each other. और दोनों अच्छे दोस्त है और साथ में आनंद लेते हैं. Spirit remains dead. और फिर वो मृत रहता है. And so the person perishes because he does not know Jesus Christ. और वो व्यक्ति का नाश हो जाता है क्योंकि वो प्रभु यीशु क्रिस्त को नहीं जानता है. So if you have the son, you have life. अगर आपके पास पुत्र है तो आपके पास जीवन है. And if you do not have the son, you do not have life. अगर आपके पास पुत्र नहीं है आपके पास जीवन नहीं है. Yes. Now let's look at from verses 14 to 17. आए हम 14 से लेकर 17 वचन देखेंगे. It talks about prayer of faith that appropriates. और विश्वास की प्रार्थना के बारे में वो कहता है जो कार्यशील है. Now this is the confidence. और बोलिए पढ़िए पढ़ो जीतू. और हमें उसके सामने जो हियाव होता है वह यह है कि यदि हम उसकी इच्छा के अनुसार कुछ मांगते हैं तो वह हमारी सुनता है. Amen. जब हम थैंक यू दिस मच इज enough. या सुनता है. राइट, लेट्स गो वर्स बाय वर्स. इट विल बी हेल्प अस. नाउ दिस इज द कॉन्फिडेंस वी हैव इन हिम दैट इफ वी आस्क एनीथिंग अकॉर्डिंग टू हिज विल ही हियर्स अस. नाउ अंडरस्टैंड दिस, द वन हु बिलीव्स, जो विश्वास करता है, Which part of his life does Jesus start governing? और ऐसा उसका जीवन का कौन सा भाग है जिस पर परमेश्वर राज्य करता है? He starts with the spirit. और उसकी शुरुआत जो है वो आत्मा से करता है.
Yes, because what happens otherwise is that we go by judgment which the world teaches us. और फिर ऐसा हो जाता है कि हम न्याय करने लगते हैं जो संसार हमें सिखाता है. That means to take an assessment of any situation, we depend upon worldly knowledge. और फिर कुछ भी बातों का कार्य करने में हम जो है संसार के विश्वास संसार के बातों पर आधार रहते हैं. But for the one who believes, और जो विश्वास करता है, his wisdom starts in the spiritual realm, not in the flesh or in the soul. और उसका विश्वास जो है आत्मा में होता है, इस संसार में नहीं. So he says, now this is the confidence that we have in him. Where is this confidence emerging from? It is in the spirit. और ये अब जो है वो कहां से आता है? वो उस आत्मा से. So when our spirit becomes alive, जब हमारा आत्मा जीवित हो जाता है, then we are more and more confident that God will do. फिर हमारा अधिक यह होता है कि परमेश्वर कर सकता करेगा. That he is a God who performs. और ये वही परमेश्वर है जो कार्य करता है. There is a witness inside of us. It says God is alive. और हमारे अंदर एक गवाह है कि परमेश्वर जीवित है, ऐसा कहता है. In God who loves me. और परमेश्वर जो मुझसे प्रेम करता है. Yeah, he cares for me. और जो मेरी चिंता करता है. And so what happens from there when this confidence comes? और जब यहां से वो या भरोसा आता है. Then that breaks our human understanding. फिर हमारी मानव समझ को एक समझ आ जाती है. And then he says that if we ask according to his will, he hears us. फिर वो कहते हैं कि यदि हम उसके इच्छा के अनुसार कुछ मांगते हैं तो हमारी सुनता है. See, where did our intentions, desires now begin? फिर हमारी चाहते जो है वो कहां से शुरू हुई? They did not start in the flesh, but they started in the spirit. और ये जो है हमारे देह में नहीं बल्कि हमारी आत्मा से शुरू हुआ. But when we were unbelievers, that spirit was dead, so it did not have any desire. और जब आप अविश्वासी थे तो हमारी ये आत्मा जो है वो मृत था, इसलिए कोई विश्वास ही नहीं था. So now when that spirit has come alive, और अभी जब वो आत्मा जीवित हो चुका है, has its own desires, और जैसे उसकी खुद चाहते जो है, it is alive because of God's spirit, और वो इसलिए जीवित है क्योंकि परमेश्वर की आत्मा की वजह से. So our wisdom comes from God, क्योंकि हमारी बुद्धि जो है वो परमेश्वर की ओर से आती है. Our desires come from God, और हमारी चाहते जो है वो परमेश्वर की ओर से आती है. Our goals in life come from God, और हमारा लक्ष्य जीवन का वो परमेश्वर की ओर से आता है. And so when all of this becomes a will of God, और ये सारी बातें जब परमेश्वर के इच्छा के अनुसार आती है, and when we ask according to that will, और जब हम उसके इच्छे के अनुसार मांगते हैं, then he says he hears us. फिर वो कहते हैं कि वो हमारी सुनता है. Yes, if your desires are from God, he will certainly hear you. अगर आपकी चाहते परमेश्वर की ओर से नहीं है तो वो नहीं सुनता. Yes, next verse. And if we know, can you read the next verse? Verse 15. जब हम जानते हैं कि जो कुछ हम मांगते हैं वह हमारी सुनता है, तो यह भी जानते हैं कि जो कुछ हमने उससे मांगा वह पाया है. Yes, please hold the verse on the screen. And if we know that he hears us, whatever we ask, we know that we have the petitions that we have asked of him. You know, there's a confidence now that he hears us. और एक यह है कि वो हमारा सुनता है. Yes, even when Jesus Christ prayed for the sick, he said, you always hear from me, or you always hear me. और जब प्रभु यीशु क्रिस्ट प्रार्थना करते हैं कोई बीमार के लिए, वो उन्हें सुनता है, वो हमेशा हमें सुनता है, ऐसा वो कहता है. Yeah, he says, you always hear me. You know, it's a confidence that Jesus had. और वो तो आप हमें हमेशा सुनते, और ये हिवा जो यह है जो प्रभु यीशु क्रिस्ट के पास है. Because he was born of the spirit. क्योंकि उसका जन्म जो है वो आत्मा से हुआ है. So with Jesus, the spirit was complete. और प्रभु यीशु वो आत्मा जो है वो पूर्ण था. His soul was complete. और उसका प्राण पूर्ण था. And his body was complete.
और उसका शरीर भी पूर्ण था. सेम वे विथ अस, उसी तरीके से वी बिकम कंप्लीट, और हम भी पूर्ण हो जाते हैं, सिद्ध हो जाते हैं. इन नॉट अवर सेल्स बट वी बिकम कंप्लीट इन हिम, और हमारे खुद में नहीं बल्कि हम परमेश्वर में पूर्ण हो जाते हैं. बिकॉज अवर बिगेस्ट डेफिशिएंसी वाज अवर स्पिरिट, और सबसे हमारी कमी जो थी वो आत्मा था. बट दैट गॉट फिल्ड अप व्हेन जीसस केम इनटू आवर लाइफ, और वो पूर्ण हुआ जब प्रभु यीशु क्रिस्त हमारे जीवन में आया. एंड सो हियर ही सेज यू नो, एंड इफ वी नो दैट ही हियर्स अस, और क्योंकि हम जब हम जानते कि वो हमारा सुनता है, व्हाटएवर वी आस्क, we know that जो भी कुछ हम मांगते हैं, yes, whatever we ask, जो कुछ भी हम मांगते हैं, we know that we have the petition that we have asked him. That means we know I have made this request, Lord. क्योंकि हम जानते हैं कि ये बिनती हमने किया है. You see, a petition is put up only in one court at one time. और ये बिनती जो है, एक ही न्यायालय में एक ही बार डाला जाता है. You understand? Only once you put a petition in one court. और एक ही बार आपको न्यायालय में वो petition को डाला जाता है, अर्जी को, विनती को डाला जाता है. If that court does not give you a favorable answer, you move to the next court, higher court. अगर वो न्यायालय आपके हिसाब से उत्तर नहीं देता है, तो आप ऊंचे न्यायालय में जाते हो. Similarly, one person lands up almost to the Supreme Court. और फिर एक व्यक्ति जो है, फिर आगे बढ़कर वो सुप्रीम कोर्ट कोर्ट की ओर जाता है. So that's the final place where he can place his petition. और फिर एक अंतिम जगह है जहां पर वो अपनी विनती को रख सकता है. So when he returns from Delhi, he says, my petition is there at, in the court. और जब वो दिल्ली से लौट कर आता है, वो कहता है कि मेरी विनती जो है वो वहां पर है. Now same way when we ask of him, उसी तरीके से जब हम उससे मांगते हैं, God hears your prayer. परमेश्वर आपकी प्रार्थनाओं को सुनता है. And your petition is with him. और आपकी बिनतियां उसके पास है. Sometimes the answer may be yes, very quickly. और कभी कभार उत्तर जो है हाँ करके तुरंत आता है. Sometimes it can be no. और कभी कभार ना हो सकता है. Sometimes it says wait for the right time. और कभी कभार वो कहता है सही समय की प्रतीक्षा करो. Because in his good time he makes all things beautiful. और उसके उत्तम समय में वो सारी भली बातें करता है. You understand this, that it is God's timing, your petition, God's timing, God keeps and performs at his right time. और हमारी बिनतियां परमेश्वर का समय, और वो अपने सही समय पर ही उस प्रार्थनाओं का उत्तर देता है. Amen. So the petitions are there with him. और हमारी बिनतियां उसके साथ है. Let's look at verse 16. 16 वचन को हम देखेंगे. यदि कोई अपने भाई को ऐसा पाप करते देखे जिसका फल मृत्यु ना हो, तो विनती करे और परमेश्वर उसे उनके लिए जिन्होंने ऐसा पाप किया है जिसका फल मृत्यु ना हो जीवन देगा. पाप ऐसा भी होता है जिसका फल मृत्यु है, इसके विषय में मैं विनती करने के लिए नहीं कहता. Does this verse ring a bell? कि क्या ये वचन जो है घंटी बजाती है कानों में घंटी बजा रहा है? Is it saying something to us? क्या ये वचन जो है हमसे कुछ बातें कर रहा है? Earlier it said you ask and you will hear the petition, you will receive or whatever according to his will. और पहला हमने देखा कि जब हमारी बिनतियों को हम उसके पास रखते हैं, वो हमारी सुनता है अगर उसकी इच्छा के अनुसार है. So John should have written, you know, I need a house. और फिर योहन्ना ने इस प्रकार से लिखना था, मुझे घर चाहिए. और I need some land. और मुझे कोई जमीन चाहिए. और I want maybe there were no cars, maybe a good horse. हाँ, उस समय गाड़ियां नहीं थी, तो एक अच्छा घोड़ा. Yeah, or a camel. और एक अच्छा ऊंट. But he puts an example here before us this morning. और हमारे सामने एक वो अच्छा उदाहरण रखता है. What are the things that we can pray for and come before the Father? और ऐसी कौन सी प्रार्थना है जो हमें प्रार्थना करनी चाहिए? It says, if anyone sees his brother sinning, a sin which does not lead to death. When you see, अगर यदि अपने भाई को ऐसा पाप करते हुए देखे, yeah. So what do you do? फिर हम क्या करेंगे?
गो टेल द अदर ब्रदर, के जाके दूसरे भाई को बताओ, और पुट ऑन व्हाट्सएप, या तो उस बात को व्हाट्सएप पे लिखो, बताओ. व्हाट डज द वर्ड ऑफ गॉड से? फिर परमेश्वर का वचन क्या कहता है? जॉन इज अ पर्सन फुल ऑफ लव, और यूहन्ना ऐसा व्यक्ति है जो पूरा प्रेम से भरा हुआ. सो व्हाट इज ही सजेस्टिंग इन दिस प्लेस? और यहां पर वो क्या सुलझाव दे रहा है? दिस व्हेन यू सी अ ब्रदर सिनिंग, जब एक भाई को पाप करते हुए आप देख रहे हो, दैट सिन व्हिच डज नॉट लीड टू डेथ, और ऐसा पाप जो मृत्यु की ओर न बढ़ाता है, ही विल एंड व्हाट यू डू, फिर उसको क्या करना है? ही विल आस्क एंड ही विल गिव हिम लाइफ. For those who commit sin, not leading to death. Who? You will ask. You will start praying for that brother. और आप क्या करेंगे उस भाई के लिए? आप प्रार्थना करते रहेंगे. Yes, you will. Yeah, because you have seen, you start praying. क्योंकि आपने देखा है, इसके लिए आप प्रार्थना करते रहेंगे. Seeing means you are an eyewitness. और देखने का मतलब कि आप एक गवाह बन चुके हो. The today's world is in a mess because we are not eyewitnesses. और आज संसार जो है पूरी गड़बड़ी में, क्योंकि गवाह नहीं है, कि हम आंखों से देखा हुआ गवाह नहीं है. Everybody here says, और जो सुनते वो हर एक व्यक्ति कहता है, there was a man who was drinking, you know, milk under a toddy tree. और फिर ऐसा एक व्यक्ति था जो दूध पी रहा था ताड़ी के झाड़ के नीचे. But by the time the news reached the village, और जब तक वो गांव में पहुंच जाता है, पीपल हियर अनदर स्टोरी, और लोग जो है दूसरी कहानी सुनते हैं. दे सेड दैट दिस मैन वाज ड्रिंकिंग टॉडी अंडर द टॉडी ट्री, और ये व्यक्ति जो है वो ताड़ी पी रहा था उस झाड़ के नीचे. व्हाई? ताड़ के झाड़ के नीचे. दे वर नॉट आई विटनेसेस, क्योंकि वो आंखों देखे गवाह नहीं थे. सो हियर John writes with great concern. और यहाँ पर यूहन्ना जो है अधिक चिंतित होकर इस बात को लिखता है. If anyone, it's not about pastor or prophet or teacher who sees, but anyone, when you see your brother in sin or in sinning that does not lead to death, make sure you ask from the Lord. तो इस यहाँ पर लिखा हुआ, यदि कोई भी अपने भाई, मतलब ऐसा नहीं लिखा है कि पास्टर हो या प्रॉफिट हो या लीडर हो, इधर लिखा है यदि कोई अपने भाई को ऐसा पाप करते देखे जिसका फल मृत्यु नहीं है, तो विनती करे. बिकॉज देयर इज अ सिन दैट लीड्स टू डेथ. और पाप है ऐसा, व्हेन वी सिन अगेंस्ट द होली स्पिरिट, जो हम पवित्र आत्मा के विरुद्ध में पाप करते हैं, that leads to death. और ये जो है मृत्यु के और बढ़ाती है. And so there is no remedy for that. और इसके लिए कोई रास्ता नहीं है, कोई मार्ग नहीं है. But there are other sins which can be forgiven. और ऐसे दूसरे पाप होते हैं जिसकी क्षमा हो सकती है. And for that the here the word of God says you bring that up as a petition before the Lord and God. यहाँ पर परमेश्वर का वचन कहता है एक विनती के समान परमेश्वर के सामने उसको लेकर आओ. Yes, there is. Then he says, I do not say that you should pray about that. That the sin of which leads to death. All righteousness is sin, and there is a sin that does not lead to death. There are two types of sin. There is one sin that leads to death. The other one is unrighteousness that can be forgiven. और ऐसा एक पाप होता है जो मृत्यु की ओर आपको बढ़ाता है, पर ऐसी दूसरा पाप जो है जो धार्मिकता के बारे में, जिसकी विनती आप परमेश्वर के पास लेकर जा सकते हैं और आपकी क्षमा हो सकती है. Yes, which is that sin which leads to death? और ऐसा कौन सा पाप है जो मृत्यु की ओर आपकी अगुवाई करता है? Unbelief in the Lord Jesus Christ. और जो हमने अविश्वास किया है प्रभु यीशु क्राइस्ट में. Unbelief in the testimony that the Father has about the Son Jesus Christ. और हमने अविश्वास किया उस गवाही के बारे में जो पिता की है अपने पुत्र के बारे में. And disobeying the voice of the Spirit in our lives. और परमेश्वर की आत्मा की आवाज को न सुनना हमारे जीवन में. So here we find that the faith that appropriates, God has given us that faith that enables us to achieve or to put into practice. और परमेश्वर ने हमें
ऐसा विश्वास दिया है जिसको हम प्राप्त कर सके और हमारे जीवन के कार्य में उसका इस्तेमाल कर सके. Now the next thing is there's a knowledge of truth that apprehends, that means take hold of. और एक सत्य का ज्ञान प्राप्त हो जाता है जिसको हम पकड़ कर रखते हैं. Verse 18. और 18 वचन कहता है, हम जानते हैं कि जो कोई परमेश्वर से उत्पन्न हुआ है वह पाप नहीं करता, पर जो परमेश्वर से उत्पन्न हुआ उसे वह बचाए रखता है और वह दुष्ट उसे छूने नहीं पाता. Yes. He says, we know that whoever is born of God does not sin. हम जानते हैं कि जो कोई परमेश्वर से उत्पन्न हुआ है वह पाप नहीं करता. We were born of the flesh when we were born with flesh and soul. जब हमारा जन्म देह और प्राण से हुआ था. And our spirit was dead. और फिर हमारा आत्मा जो है वो मृत था. That means we were born through a human. इसका अर्थ हुआ कि हमारा जन्म जो है एक मानव रीति से हुआ. But when our spiritual birth took place, जब हमारा आत्मिक जन्म हुआ, he says we know that whoever is born of God does not sin. Our spiritual birth takes place which comes from God. और जब हमारा आत्मिक जन्म हो जाता है वो परमेश्वर की ओर से आता है. Yes, the world can understand this when we say that Jesus Christ was born of Mary. संसार इस बात को समझ पाती है कि जब हम कहते हैं कि यीशु क्रिस्त प्रभु यीशु क्रिस्त जन्म जो है वो मनुष्य से हुआ, मरियम से हुआ, मरियम से हुआ. या बट व्हेन वी से दैट जीसस वाज बोर्न थ्रू द होली स्पिरिट, दैट इज जब हम कहते हैं कि प्रभु यीशु क्रिस्त जब हम कहते हैं कि प्रभु यीशु क्रिस्त का जन्म पवित्र आत्मा से हुआ, देन वी नो दैट ही वाज बोर्न ऑफ गॉड. फिर हमें समझ में आता है कि वो परमेश्वर के और से जन्मा है. And when we know that he was born of God, जब हम जान लेते कि वो परमेश्वर के और से जन्मा है, when we believe in the one who was born of God, जब हम विश्वास करते जो परमेश्वर के और से जन्मा है उस पर, we are also born of the spirit at that time. और हम भी उसी आत्मा से हमारा नया जन्म हुआ. That's why he says, whoever is born of God does not sin. इसलिए वो कहते हैं जो भी परमेश्वर की ओर से जन्मा है वो पाप नहीं करता. Yes, but he who has been born of God keeps himself and the wicked one does not touch him. पर जो परमेश्वर से उत्पन्न हुआ है वह उसे बचा रखता है और वह दुष्ट उसे छूने नहीं पाए. Yes, पाता. But he who is born of God keeps himself. Who keeps himself? He himself keeps himself safe. और जो परमेश्वर से उत्पन्न हुआ है वो अपने आप को ही बचा कर रखता है. You see, Samson was a Nazarite. और सैमसन जो है वो नजरत था. And he had a certain discipline in his life to follow. और उसके जीवन में एक ऐसा शिस्त था जो जिस पर उसे चलना था. But the moment he gave himself up to lust and bondage, जब उसने अपने आप को उस लालसा और उस बंधन में झोंक दिया, you find that he lost his life. और तभी उसने अपने जीवन को खो दिया. Yes, you see, now very important for us to understand, we are born of God. और इस बात को हमें समझना जरूरी है कि हम परमेश्वर के और से जन्मे हैं. So we keep ourselves safe. और इसलिए हमें अपने आप को बचा कर रखना है. There is going to be an onslaught upon your life and my life. और हमारे जीवन पर ऐसे कुछ आक्रमण हो सकते हैं. Because Satan will continue to bring temptation. और शैतान जो है हर वक्त हमें उस लालसा में परीक्षा में डालेगा. He keeps us distracted all the time away from things of God. और फिर परमेश्वर के चीजों से वचनों से वो हमें हर वक्त दूर रखने की कोशिश करेगा. बट आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी इज टू कीप आवरसेल्व्स इन गॉड. और हमारी जिम्मेदारी ये बनती है कि हम परमेश्वर में हर वक्त बने रहे. एंड द मोमेंट वी आर इन गॉड, और जिस क्षण हम परमेश्वर के अंदर है, एंड द विकेड वन डज नॉट टच हिम, और फिर वो दुष्ट जो है उसको छू नहीं पाता. द मोमेंट वी गो अवे फ्रॉम गॉड, और जिस क्षण हम परमेश्वर से दूर हो जाते हैं, द विकेड वन टचेस अस,
और वो दुष्ट जो है हमें छू लेता है and his plan of to kill, steal, destroy starts working in our life. और फिर उसकी योजना नाश करने, चोरी करने और घात करने के लिए वो काम करने लगती है. You understand what I'm saying? आपको समझ में आ रहा है मैं क्या कहता हूं? Because you believe in Jesus. क्योंकि आप प्रभु यीशु क्रिस्त में विश्वास करते हो. You are now born of God. और इसलिए अभी आप परमेश्वर से जन्मे हो. And because you are born of God, क्योंकि आप परमेश्वर से जन्मे हो, you are taking your salvation seriously. फिर आपने उद्धार को आप गंभीरता से लेते हो. So you don't walk into sin, but you keep yourself safe. और आप पाप में नहीं चलते, पर अपने आप को पाप से बचा कर रखते हो. Yes, you run away from every appearance of evil. और हर एक जो दुष्ट की बातें जो सामने, उससे आप दूर भागते हो. Every distraction, you run away from that. और जो भी अपना ध्यान भटकाएगा, उससे आप दूर भागते हो. You keep yourself safe from sin. और आपने आप को पाप से बचा कर रखो. And when you do that, जब आप ऐसे करते हो, then the evil one has no capacity to touch you. फिर दुष्ट के पास कोई क्षमता नहीं है कि वो आपको छू सके. Church, it is high time that the evil one knows who you are. और कलीसिया एक ऐसा समय है, दुष्ट जो है वो जानता है कि आप कौन हो. He must know who you are. और उसको जानना ही होगा कि आप कौन हो. He should never come to say that Paul I know, Jesus I know who you are. और वो इस प्रकार से नहीं कहते कि मैं पौलुस को जानता हूँ, मैं प्रभु यीशु क्रिस्त को जानता हूँ. वो ऐसा नहीं कहे कि आप कौन हो. No, he must know. उसको आपको जानना ही होगा. So he doesn't touch you. ताकि वो आपको छू ना सके. Doesn't touch your family. ताकि वो आपके परिवार को छू ना सके. Doesn't touch your business or your jobs. फिर वो आपके व्यवसाय या आपके नौकरी को छू ना सके. Doesn't touch your house, your properties. फिर आपके घर और आपके प्रॉपर्टी को वो छू ना सके. He will never touch your finances. फिर वो आपके आर्थिक परिस्थिति को ना छुएगा. Doesn't touch your health. और आपके स्वास्थ्य को नहीं छुएगा. But where is your role in all of this? Where is your role? आपका इसमें कार्य कहाँ पर है? Yes, to keep yourself safe in him. और आपने आपको बचा कर रखे. Yes, so then we find, let's go to the next verse. It says, we know that we are of God. और हम जानते हैं कि हम परमेश्वर से हैं. Yes, we know. We should keep ourselves all the time, you know, confessing, I belong to God. I am of God. और हर वक्त हमें कबूल करते ही रहना है कि हम परमेश्वर से हैं, हम परमेश्वर के हैं. Yes, when I belong to God and I am of God, this thing which is not of God doesn't belong to me. और मैं परमेश्वर की ओर से हूँ, मैं परमेश्वर का हूँ, और जो परमेश्वर की ओर से बातें नहीं है वो मेरी बातें नहीं है. No, I'm not going to taste it, I'm not going to try it. ना तो मैं उसको चखूंगा, ना मैं कोशिश करूंगा. Because it is not of God, it does not belong to me. क्योंकि ये परमेश्वर की ओर से नहीं है, ये मेरा नहीं है. It says when we know that we are of God and the whole world lies under the sway of the wicked one. The whole world outside is in the grip of the wicked one. और सारा संसार उस दुष्ट के वंश में पड़ा है. Yes, completely. You find that every fear, every doubt, you'll find all kinds of wickedness because it's in the grip of the evil one. और सारा भय जो है, सारा संदेह जो है, सारा दुष्ट बातें जो है वो उसके जकड़ में. You say that the moment we open the newspapers, what do we see? और जब भी हम अखबार को खोल देते हैं, तो हम उसके अंदर क्या देखते हैं? You know, earlier on, I would love to see the last page of sports. और पहले मुझे लास्ट पेज जो होती थी, पन्ना जो होता था, वो देखना पसंद करता था, क्योंकि वो स्पोर्ट्स के बारे में था. Every time about some good game going on somewhere, either it's football or cricket or the Olympics or something like that. फिर हम देखते कि फुटबॉल, क्रिकेट या ओलंपिक्स होता था, वो देखना हम पसंद करते थे. Now you open that page, what do you see? अभी अगर आप उस पन्ने को खोल देते हो, आप क्या देखते हो? You see politics in the cricket selection board. फिर आप पॉलिटिक्स को देखते हो
जहां पर क्रिकेट जो सिलेक्शन होता है, चुनाव होता है, वहां पर हम पॉलिटिशियन पॉलिटिक्स देखते हैं. देयर इज मैच फिक्सिंग. फिर हम देखते हैं मैच फिक्सिंग. देन यू फाइंड समबडी इज टेकिंग ड्रग्स टू विन अ मैच. और फिर हम देखते कोई ड्रग्स लेता है ताकि वो मैच को जीत सके. सो द फर्स्ट पेज टू द लास्ट पेज नाउ इज करप्टेड. और हम देखते कि पहले पन्ने से लेकर अंतिम पन्ने तक हर बातें जो है वो भ्रष्ट है. बिकॉज द होल वर्ल्ड इज इन द ग्रिप और इन द होल्ड ऑफ द विकेड वन. क्योंकि सारा संसार जो है वो दुष्ट के वंश में पड़ा है. बट वी आर ऑफ गॉड. क्योंकि हम परमेश्वर के हैं. सो वी स्टैंड विद गॉड. इसलिए हम परमेश्वर के साथ खड़े हैं. And the whole world here, which is in the grip of Satan. और बाकी ये पूरा संसार जो है, वो दुष्ट के वश में पड़ा है. The grip means is a grip of enslavement. और वो पकड़ जो है, वो गुलामी की पकड़ है. But we have been made sons of God. और हमें जो है परमेश्वर के पुत्र बनाया गया. He is not making us slaves. और वो हमें गुलाम नहीं बना रहा है. Neither is he calling us servants. ना तो वो हमें दास कहलाता है. He calls us his friend. और वो हमें उसके मित्र कहलाता है. Yes, he brings us to the same status and level. और वो हमें उसी स्तर पर ले आता है. That we would become like his son. ताकि हम जो है उसके पुत्र के समान हो जाए. Here the world is in the grip of Satan. और यहाँ पर हम देखते हैं संसार उस दुष्ट के वश में है. And this Satan is making the world more and more a horrible place to live in. और ये शैतान जो है पूरे संसार को ऐसा डरावना जगह बना रहा है रहने के लिए. Yes, they have to work and work and work and work till they die. और दिन और रात काम करते रहो करते रहो करते रहो और एक दिन मर जाओ. Yes, that is the plan of the wicked one. और यही योजना है उस दुष्ट व्यक्ति की. For the next verse we will say 19 and 20. 19 और 20 वचन कहता है, पढ़ो ब्रदर. हम जानते हैं कि हम परमेश्वर से हैं और सारा संसार उस दुष्ट के वश में पड़ा है. हम यह भी जानते हैं कि परमेश्वर का पुत्र आ गया है और उसने हमें समझ दी है कि हम उस सच्चे को पहचाने और हम उसमें जो सत्य है अर्थात उसके पुत्र यीशु मसीह में रहते हैं. सच्चा परमेश्वर और अनंत जीवन यही है. Amen. It says, and we know that the Son of God has come and has given us an understanding. What did he do? He gave us an understanding. और उसने हमें समझ दी है. Because earlier on, we could not understand. We were blind to things of God. और पहले जो है, हम बहुत सारी बातें समझ नहीं पाते थे, क्योंकि परमेश्वर के बातों के लिए हम अंधे थे. He gave us understanding. Jesus came and spoke on this earth with parables and examples. और उसने हमें समझ दी और प्रभु यीशु क्रिस्त इस धरती पर आया. उसने दृष्टांतों से और उदाहरणों से हमसे बातें की. Why did he bring parables and examples? और क्यों दृष्टांत और उदाहरण से उसने हमसे बातें की? Because our understanding is low. क्योंकि हमारी समझ जो है वो काफी नीचे है, छोटी है. He did not tell us stories of what is happening in heaven. और उसने हमें वो कहानी नहीं बताया जो स्वर्ग में हो रहा है. Gave examples of what is on earth. और ऐसे उदाहरण उसने दिया जो हमने कभी सुने नहीं है. He preached the kingdom. और उसने परमेश्वर के राज्य के बारे में कहा. And then it says that we may know him who is true. He gave us knowledge that we may know him. ताकि हम जान सके कि सत्य कौन है. So that he brought this truth to us. ताकि उसने ये सत्य हमारे लिए लाया. And we are in him who is true. और हम उनके अंदर है जो सत्य है. Yes, he is the truth. और वही सत्य है. And we are hidden in him. और हम उसके अंदर बने हैं, छुपे हैं. And in his son Jesus Christ. This is the true God and eternal life. और हम उसके पुत्र यीशु मसीह में रहते हैं. सच्चा परमेश्वर और अनंत जीवन यही है. I know this morning the verses are a bit difficult to understand. और मैं जानता हूं आज सवेरे इस हर वचनों को समझना जरा कठिन है. But it is important that we start learning to take hard food as well.
और महत्वपूर्ण है क्या, आज सवेरे हम सीख ले परमेश्वर के वचनों को, that we would be able to run with the with what God has given us. फिर हम दौड़ सके उस बात को लेकर जो परमेश्वर ने हमें दिया है. That our faith life would be built well and strong. फिर हमारा विश्वास का जीवन जो है वो मजबूत बुनियाद पर बनाया जाए. The moment we know who Jesus is, जिस क्षण हमें पता चलता है कि प्रभु यीशु क्रिस्त कौन है, the foundation of our faith is built. फिर हमारे विश्वास की बुनियाद नींव जो है वो बनाई जाती है. And then from day to day, God will help it to be built up. और फिर दिन प्रतिदिन परमेश्वर हमारी सहायता करेंगे उसको बांधने के लिए और बढ़ाने के लिए. So his teachings come to us. और उसकी शिक्षा हमारे लिए आती है. So that we will become stronger and stronger. ताकि हम जो है वो बलशाली और बलशाली बने. So there is lot of resource for us as children of God. और एक परमेश्वर के संतान होने के लिए और ऐसे बहुत से मार्ग है. Because he has given us all things. उसने हमें सब कुछ दिया है. In Christ Jesus. प्रभु यीशु क्रिस्त में. Amen. God bless you. Amen. परमेश्वर आपको आशीष दे. Shall we pray? आइए हम प्रार्थना करें. Father, we thank you for this time you gave us. पिता हम धन्यवाद करते हैं समय जो आपने हमें दिया है. That also, Lord, through this week, that we'll be able to concentrate on this chapter, 1 John chapter 5. और प्रभु हमारे जीवन में कार्य करता कि हम ध्यान लगा सके पहला योहन्ना इसका पांचवें अध्याय पर. So that we'll get to know, Lord, things that's available to us as your children. ताकि हम जान सके आपके बच्चे होने के नाते जो चीज हमारे लिए उपलब्ध है. That our life would be built up for your glory. और हमारा जीवन का बांध काम उस नींव पर होगा आपकी महिमा के लिए. Lord, we pray that this week would be a blessed week for all of us. और हम प्रार्थना करते हैं और हर एक के लिए खास बातें कहते हैं. That we would do well in all things, Lord. और हर बातों में उत्तमता होगी. In Jesus' name we pray. यीशु मसीह के नाम से हम प्रार्थना करते हैं. Amen. Amen. God bless you all. परमेश्वर आप सबको आशीष दे.